हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हमने एक नई गेम खेलेंगे। उसका नाम है वर्ल्ड वार हीरोज़। बहुत अच्छी गेम है दोस्तों। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ठीक है। तो देखते हैं जी। काफ़ी अच्छी गेम है, ट्रेंडिंग में आजकल। मैंने खेली थी एक दो बार, ये बहुत अच्छी गेम लगी मेरे को, तो सोचा आपको भी बता दूं। बहुत अच्छी गेम है, खेलने में भी मज़ा आता है। आप फुल एंजॉय करोगे। ट्रेन चली हुई है ये स्टार्ट होने वाली है बैटल। चलो जी, देखते हैं। ये अपनी टीम है, ये सारी ये अपनी आर्मी है। देखते हैं, अंदर बंदे हैं इसमें। ये रहा। काफ़ी बंदे आते हैं इसमें आगे से। भाई साहब नीचे बैठ। I need to reload! I'm reloading! पीछे से भी बंदे आ गए। ओह शिट। चलो भाई चलो, देखते हैं। इसमें ऊपर जाने के लिए था एक रास्ता, इसमें नहीं आ रहा। पीछे से भी बंदे हैं, पीछे पीछे तो मेरे बंदे हैं। बाकी देखते हैं। ऊपर ट्रेन के ऊपर आवाज़ आ रही है, ऊपर बंदे आ रहे हैं शायद। उसके हेड पे लगा उसके। I'm reloading! अरे भाई आगे जाओ यार। चलो, वो किधर गया। Magazine is out! I'm reloading! ओ पीछे से ही बंदा था एक। देखते हैं। अरे भाई पीछे क्या देख रहा है, आगे चल।
पीछे आ, पीछे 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 पीछे। अरे 3 एक साथ 3। अब तो गया। चलो बच I के। need to reload. पूरी स्क्वाड थी उनकी। हेड पे लगा। अरे पीछे वाले ने मार दिया उसको। ये अपने आदमी फाइट करने लगे हुए हैं। ये अपनी आर्मी है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना भाई प्लीज़। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो और मोर वीडियो देखनी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब में कोई पैसा नहीं है भाई, सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है। आगे चलते हैं, देखते हैं। ओह क्या हुआ? विक्ट्री हुई है। गाइस लाइक कर दें प्लीज़ वीडियो को, और मोर वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें प्लीज़। हम हर प्रकार की वीडियो डालते हैं गेम में, हर तरह की, हर गेम्स खेलते हैं हम। तो देखते हैं एक फ़ाइट और आ जाए, चलते हैं फिर। वर्ल्ड वार हीरोज़ काफ़ी अच्छी गेम है, अच्छी सेंसिटिविटी भी है, बढ़िया है। बोनस मिलेगा क्या? इन डिफेंस मोड ट्राई एंड डिस्ट्रॉय योर एनिमीज बेस बिफोर दे डिस्ट्रॉय योर्स। अच्छा लो जी, देखते हैं हम। कोई फैक्ट्री वगैरह लग रही है, इसमें फाइट हो रही है, देखते हैं। Go, go. वो रहा। ट्रेन में सेंसिटिविटी ज़्यादा थी, इसमें सेंसिटिविटी कम है। फिर भी बहुत अच्छी चल रही है गेम में, तो कोई कमी नहीं है भाई। नीचे ओ बम था क्या भाई? बम फेंका हुआ था उसने। चल देखते हैं यहाँ पे। वो रहा, भाग गया। दूसरे जन बदलते हैं। एक सामने भी था, एक वो रहा। अरे यार ये बम फेंक रहे हैं, ग्रेनेड फेंक रहे हैं इधर। ग्रेनेड तो है ही नहीं हमारे पास। हेल्थ कमी हो चुकी है। ये कौन सी गन है? मशीन गन है क्या? कहाँ से फेंक रहा है भाई तू? बम पता नहीं कौन फेंक रहा है इधर से। इस तरफ है बंदे। अरे यार, अच्छा ऊपर से गिर गया। सुसाइड केस बना दिया इन्होंने यार। इधर चलते हैं, देखते हैं। Here they are. Stupid kill. एक साथ लगे हुए हैं ग्रेनेड फेंकने।
ये टीम पूरी ज़बरदस्त आ रही है भाई। देखते हैं फिर इस टीम को भी अब। इधर से इधर से इधर से, अरे यार नीचे छुपे हुए हैं ये। अच्छा चलो देखते हैं फिर। एक और था इधर, इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ है, इस तरफ यहाँ पे है कोई। ये रहा, आ जा भाई तू भी, तेरे को भी देखते हैं। पूरी टीम है यार उनकी। वो देख नीचे से उसने ग्रेनेड फेंक दिया। Enemy sighted. दो थे उधर नीचे। तीस 41 30। अरे यार वो एक साथ चले हुए हैं टीम में। ओरे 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 ओरे, हेडशॉट। क्या हुआ? तो अपोजिंग टीम वन, वो जीत गए इसमें तो। चलो कोई बात नहीं। तो गाइज कैसी लगी आपको मेरी वीडियो और ये गेम्स? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें दोस्तों एक, और मेरी और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दें। लॉबी में चलते हैं। इसकी सेंसिटिविटी मुझे थोड़ी सी बढ़ानी है।